अगर आपको कफ है और वो भी रात को आ रहा है और आप रात में ऐसे फटाक से उठ जाते हो, आप सो नहीं पा रहे हो, आप कुछ खा नहीं पा रहे हो, आप सिर्फ लिक्विड खाने के ऊपर जिंदा हो और आप सब कुछ सॉलिड खाते हो, आप उल्टी कर देते हो। उल्टी के साथ साथ अगर आपको खून आ रहा है, मतलब कुछ अमाउंट में खून आपका निकल रहा है, और उसके साथ ही साथ आप कभी भी बात करने चाहो या हंस रहे हो तब कफ आ रहा है, ये कफ जो रहता है वो बार बार आता है, एक एक टाइम पे नहीं आता, वो बार बार रिपीट होता रहता है। तो इन सब के लिए सबसे बेस्ट मेडिसिन अकॉर्डिंग टू होम्योपैथी एक ड्रोसेरा। ये मेडिसिन आप आपके नज़दीकी होम्योपैथ के लिए ये बहुत अच्छी मेडिसिन है और आपको 100% क्योर कर देगी।